ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਹਫਤਾ ਰਫਤਾ ਦੀ ਅਹਿਮ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਤਬਸਰੇ ਔਰ ਤਜ਼ੀਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਮੁਲਤਾਨ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਸਜਾਦ ਖੋਖਰ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਦੀ ਅਹਿਮ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਤਬਸਰੇ ਔਰ ਤਜ਼ੀਏ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਦਫ਼ਾ ਅਸਾਂ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਇਸ਼ੂ ਔਰ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਇਸ਼ੂ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਹਿਮ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਇਸ਼ੂ। ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਮੌਜੂ 'ਤੇ ਹੀ ਗਾਲ ਮੁਹਾਰ ਕਰੇ ਸੂ। ਬਿਲਾ ਸ਼ੁਬਾ ਬੈ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਵੀ ਅਹਿਮ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਹਿਮ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਇਸ਼ੂ। ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਮੌਜੂ 'ਤੇ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਮੁਹਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਆਲਰੇਡੀ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਮਵਰ ਔਰ ਸੀਨੀਅਰ ਤਜ਼ੀਆਕਾਰ ਡਾਕਟਰ ਸੈਯਦ ਅਮਜਦ ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਬਹਿ ਮਹਿਮਾਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਿਣ ਕੇ ਹਨ। ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਆਪ ਸਾਬਿਕ ਚੀਫ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹਨ ਔਰ ਸੈਕਟਰੀ ਤਾਲੀਮ ਹਨ AJK ਦੇ, ਅੱਜ ਮੁਲਤਾਨ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਹਿਣ ਕੈਨ ਔਰ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓਜ਼ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਅਮਾਨ ਸਾਹਿਬ। ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁ ਬਹੁ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਆਖਸੂ, ਵੈਲਕਮ ਆਖਸੂ ਮੁਲਤਾਨ ਆਵਣ 'ਤੇ ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਤਫਸੀਲ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਮੌੜ ਕਰੇ ਸੋ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਹਵਾਲੇ 'ਤੇ ਕਿ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਲੋਕ, ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਕਿਤਨੀ ਹਮਦਰਦੀ, ਕਿਤਨਾ ਪਿਆਰ, ਕਿਤਨੀ ਚਾਹਤ ਰੱਖਦੇ ਹਨ ਔਰ ਉਹ ਚਾਹਤ, ਉਹ ਆਜ਼ਾਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕਿਤਨੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕਰੀਬ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਕਰੀਬ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਗੁਫਤਗੂ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ। ਅੱਜ 6 ਮਹੀਨੇ ਥੀ ਗਏ ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਕਰਫਿਊ ਉਹਦੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਕੋ, ਇਹ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਕੋ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਹੋਇਆ ਆਲਮੀ ਬਰਾਦਰੀ ਕਿੱਥਾਂ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਆ ਸੁਚੇਂਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਕਿਆ ਉਹਦੇ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦੀ ਪਈ? ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚਦੀ ਪਈ ਹੈ ਔਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਦੁਨੀਆ ਵਾਕਿਫ ਹੈ, ਆਗਾਹ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੀ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਮਸਲੇ ਕੋ ਜਲਦ ਅਜ ਜਲਦ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਵਜੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਐਸਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਈ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਖਿੱਤੇ ਵਾਸਤੇ ਖਤਰਨਾਕ ਸਾਬਿਤ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਨਾ ਸਿਰਫ ਇਹ ਖਿੱਤੇ ਵਾਸਤੇ ਬਲਕਿ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਾਸਤੇ ਖਤਰਨਾਕ ਸਾਬਿਤ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਦੋਵੇਂ ਐਟਮੀ ਤਾਕਤਾਂ ਹਨ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਔਰ ਭਾਰਤ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਬੈਨ ਤਨਾਜ਼ਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਖਿੱਤੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਮਮਾਲਿਕ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਸ਼ਦੀਦ ਤਸ਼ਵੀਸ਼ ਹੈ ਪਈ ਔਰ ਇਹਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਵੀ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਚਾਈਨਾ ਵੀ ਬਾਰਹਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰ ਚੁੱਕੇ। ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਇਹ ਮਾਮਲੇ ਕੋ ਦੇਖੋ ਹੈ ਕਿਆ, ਇਹ ਇੱਕ ਨਾਮੁਕੰਮਲ ਏਜੰਡਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅਕਵਾਮ ਮੁਤਾਹਿਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਪਿਆ ਔਰ ਨਾਮੁਕੰਮਲ ਏਜੰਡਾ ਹੈ ਬਰੇ ਸਗੀਰ ਦੀ ਤਕਸੀਮ ਦਾ। ਉਹ ਵੇਲੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਤਕਸੀਮ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਐਸੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਥਈ, ਇਹ ਕਿਸਮ ਦੀ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਕਿ ਭਾਰਤ ਕੋ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੱਕ ਐਕਸੈਸ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਨੰਬਰ 1। ਨੰਬਰ 2, ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਨ ਪਏ ਉਹ ਕਈ ਵੀ ਸੂਰਤ ਭਾਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇਲਾਕ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਆਈ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਆਈ, ਜਦੋਜਹਿਦ ਵੀ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਲਾਕ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਤਹਿਤ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਭਾਰਤੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਈ ਔਰ ਤਕਸੀਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਹਿੱਸਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਭਾਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਵੱਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਪਿਆ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਮੁਜਾਹਿਦੀਨ ਹਨ ਪਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜਦੋਜਹਿਦ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਛਾ, ਅਗਰ ਇਹਦੀ ਤਾਰੀਖ ਉੱਤੇ ਨਜ਼ਰ ਪਾਉਂ ਤਾਂ ਕਈ ਵੀ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਭਾਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇਲਾਕ ਜਾਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਜਸਟੀਫਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਵਾ ਸਕਦਾ ਔਰ ਉਹ ਕਾਬਲ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੈ। ਇਹੋ ਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਔਰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਤਾਂ 3 ਜੰਗਾਂ ਵੀ ਥੀ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਇਹ ਮਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਕਵਾਮ ਮੁਤਾਹਿਦਾ 'ਚ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ, ਅਕਵਾਮ ਮੁਤਾਹਿਦਾ ਦੀ ਸਲਾਮਤੀ ਕੌਂਸਲ 'ਚ ਡਿਸਕਸ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤੈਅ ਕੀਤੇ ਕਿ ਜੀ ਇਸ ਤਸਵਾਬ ਰਾਏ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਕੋ, ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਇਹ ਅਖਤਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਵਜੇ ਕਿ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਭਾਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਵੋਟ ਦਾ ਹੱਕ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਔਰ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਵਜੇ। ਬਾਅਦ ਦੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹਾਲਾਤ 'ਚ ਭਾਰਤ ਨੇ ਐਸੇ ਮਸਾਇਲ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਕਿ ਇਹ ਇਸ ਤਸਵਾਬ ਰਾਏ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਮਲ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਨਾ ਥੀ ਸਕਾ, ਬਲਕਿ ਇਤਨਾ ਇਹ ਮਸਲੇ ਕੋ ਕੰਪਲੀਕੇਟਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮਜ਼ੀਦ ਮਾਮਲਾਤ ਮਸਾਇਲ 'ਚ ਉਲਝ ਗਿਆ ਔਰ ਭਾਰਤ ਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਦੁਨੀਆ ਕੋ ਇਹ ਬਾਵਰ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਕਿ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਜਦੋਂ ਜਿਹਦੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਥੀਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਪਣੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਉਹ ਜੰਗ ਲੜਦੇ ਪੈਣ, ਇਹ ਜੰਗ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਇਹ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦੀ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਔਰ ਇੱਕੋ ਇਹ ਰੰਗ ਡਿਵਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋ ਵੀ ਬੜਾ ਬਦਨਾਮ ਕੀਤਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹਾਲਾਤ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਆਈ, ਮਸਾਇਲ 'ਚ ਉਲਝਾ ਆਈ ਔਰ ਇਹ ਵਜ੍ਹਾ ਕੋਲ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਵੱਜੋ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਨਾ ਡਿਵੀ ਸਕੀ ਔਰ ਮਸਲਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੁਝ ਅਰਸੇ ਵਾਸਤੇ ਦੱਬ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੌਜੂਦਾ
हुकूमत आई है और जरा दौर आए इन एक दफा वल जरा है कश्मीरियों की अपनी जदोजहद भी बड़ी तेजी आई है। वो बुरहान वानी की शहादत तो बाद जरा एक नवी लहर जी पूरे कश्मीर उठी है और उन्होंने अपनी जदोजहद बड़ी तेजी आई है और पाकिस्तान ने भी मसले को पूरी दुनिया भरपूर अंदाज न चाहते और सर डिठे कि एक दफा वल अकवाम मुतहद ये मसला पहुंचे और इन डिस्कशन थी है और वल एक अकवाम मुतहद तरफ आखा गया कि ये मसले को जल्द अज जल्द हल किया वाजे। जी बिल्कुल बुखार साहब मैं तुम्हारे को दोबारा आसा इन गल को इतों थोड़े नाल भी दोबारा टुरे सा मैं इंजीनियर मुश्ताक कमान साहब को वैसा मुश्ताक साहब तुसा चीफ इंजीनियर भी रहे सैकटरी तलीम ए जी के भी रहे उतों के लोगों का बड़े बेहतर तरीके बेहतर अंदाज लाइफ स्टाइल समझते हो कि किमें जिंदगी गुजरेंदे पैन। मैं एक तो पूछना चाहसा कि 5 फरवरी को आज़ाद कश्मीर के लोगों का जज्बा क्या होंगे और वल नाल ये भी दसो कि आज़ाद कश्मीर के लोगों का लाइफ स्टाइल और मकबूजा कश्मीर के लोगों के लाइफ स्टाइल को तुसा किमें दे दियो। जनाब जनाब के इल्म में ये बात है कि कश्मीर उस वक्त भी कश्मीर था जबकि पाकिस्तान और हिंदुस्तान सिर्फ बर्रे सगीर थे यानी एक इकाई थी आके एक नजरियाती रियासत असास और इस्लाम की बुनियाद पर ही वो थी। कश्मीरियों ने आज खुद फैसला किया कि हम तकसीम हिंद के फार्मूले के तहत कि हम पाकिस्तान को ज्वाइन करेंगे। जिस तरह बुखारी साहब ने कहा बाद में एक साजिश के ज़रिए कुछ एरिया मकामी साबिक फौजियों और मुजाहिदीन की मदद से आज़ाद हुआ तो इंडिया ने फौजियाँ तार लें उस वक्त पाकिस्तान को भी दिन साजिश के तहत तो बड़े ऐसे पे कब्ज़ा कर लिया। कश्मीर बुनियादी तौर पर एक यूनिट है जिसको इंडिया उस वक्त से प्लानिंग करके इसको ज़मीन का तनाज़ा बना रहा है। तो ये जो यकजहती का मामला भी है बाज़ दफ़ा पाकिस्तान के लेवल से भी इसके आलात और सियासी वजूहात की बना पर इग्नोर होते रहे हैं। मसलन ये यकजहती 1974 में उस वक्त के वज़ीर आज़म 5 फरवरी 1974 में उनके उनकी तारीख पर ये मनाया गया था आगे उस वक्त तो ये सूरत हुई फिर दरमियान में खामोशी छाई रही आके फिर 1990 में काजी हुसैन अहमद साहब ने ये शुरू किया मनाने का और इसको तहीद दोनों बड़ी पार्टियों की पीपल पार्टी और नवाज शरीफ और सरकारी सतह पे भी तमाम अदारों की तहीद हासिल थी। उस हद तक तो किसी तरह वो परली जो मकबूजा कश्मीर के लोग हैं उनका तशख्स बचाने की काफ़ी हद तक कोशिश रही लेकिन ये जो मौजूदा हुकूमत वाम बरसर एक तदार आई है वो ना किसी कानून को मानती है ना उसके नज़दीक कोई इंसानियत के तकाजे हैं जो जैसा कि तमाम लोग महसूस कर रहे हैं। तो जज्बात का जहाँ तक जिक्र किया 2013 में मैंने श्रीनगर में भी गया किसी दुकान से कोई चीज़ ले के निकलें तो पता चले वो पाकिस्तानी है बाहर से पकड़ के फिर अंदर ले जाते हैं खाना खिलाते हैं और कोई पैसे भी वापस करते हैं उनका कोई बच्चा मर जाए पाकिस्तानी परचम में लपेट के दफनाते हैं आके तो वो तो बेचारे कुर्बानियाँ दे रहे हैं आके। जब ये तकसीम हुई उस वक्त भी जम्मू के 3.5 लाख लोग तय किए गए बिल्कुल जिससे जो सूरत हाल हुई है ये 5 अगस्त के बाद हर घर में कुरान मचे हुए हैं हमारे जानने वाले हैं किसी से टेलीफोनिक रबता नहीं है जो बच्चे डेथ होती है जिनकी उनको जो रेप हो रहे हैं आके ये इसी पार्टी के प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की जो है उसके गुंडे फौजियों वर्दियों की शक्ल में घरों में घुस जुल्म का एक बाजार गर्म की हुए जो नकाबल हमारे लिए मुश्किल ये दूसरी तरफ वो बॉर्डर लाइन पे नीलम वैली का 250 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है शायद आपने विजिट किया दरमियान में किसी जगह इंडिया आ जाते वो लोगों में रोज 2, 4, 10 आदमी फायरिंग होती है। यहाँ से जब जवाबी कार्रवाई करते हैं तो वो तो महदूद होती है पोस्टों तक की तो वो तो देखते ही नहीं आके आम गरीब लोगों को मार के डिक्लेयर करते हैं जी ये कैंप थे आके। जिस तरह पिछले साल फरवरी में जो वाक्य हुए तो कोई कैंप ही नहीं था कि 2 कवे या 1 कवा मरा था और उसका जवाब दिया फिर पाकिस्तान ने जवाब दिया आके। तो बहरहाल वो जो भी करते रहे जो जिस स्टेज पे ये अगस्त के इकदामात ने मसला कश्मीर को पहुंचाया है तो इंशाल्लाह आज़ादी की तारीखें वो चलती रहती हैं आके। उन लोगों ने कुर्बानियाँ लाखों में दी आके 47 से पहले भी दी हैं आप भी दे रहे हैं आके और वो पाकिस्तान के नाम से
रोजाना आप देखते हैं टीवी पे जुलूस है, आप उधर सब पाबंदी है। बिल्कुल ठीक। बुखारी साहब, 5 फरवरी पूरे मुल्क यौमे यकजहती कश्मीर मनाया वेंदा है और इंदे च पूरी पाकिस्तानी कौम अपने कश्मीरी भरावों को एहसास दिवेंदी है कि असा हर पल हर लम्हे तुहाडे नाल खड़े हैं। पाकिस्तानियों दी और कश्मीरियों दी इस जदोजहद को किवें देते पे हो और ये जदोजहद आज़ादी किवें चली, क्या मुश्किलात और क्या रुकावटां तुहाको नज़र आंदियां पईआं जिहड़ियां जिहदे विच साको अजण तक कश्मीर नहीं मिलदा पे? आलमी सतह ते कोई साको ज़्यादा स्ट्रगल वधावण दी जरूरत है, मकामी सतह ते क्या समझदे हो? देखो जी, पहला जिहड़ा तुहाडा सवाल है कि भी जदोजहद को किवें रिठा वेंदे, जदोजहद तो बड़ी मिसाली है। कश्मीरी ने जितनी कुर्बानी दी है इहदी मिसाल दुनिया च बड़ी घट ही मिलती है और तवील अरसे तो वह जदोजहद विच मशगूल हैं पै और मुसलसल जड़ा है अपनी आज़ादी वास्ते जड़ा है वो जंग करेंदे पे। पाकिस्तान ने भी भरपूर सपोर्ट की है हर मरहले से, इखलाकी भी, सफारती भी और हुण भी जी ताज़ा नस्ल है साड़ी ये भी देखती पी कि पाकिस्तान किवें जदोजहद करेंदा पे। ये ऐसा नहीं, 5 फरवरी का एक खास तौर पर असं कश्मीरियों नाल यकजहती का इजहार करने हैं कि असं तुहाडे नाल खड़ोते हैं, भरपूर अंदाज नाल खड़ोते हैं, तुहाडी जदोजहद का हिस्सा है और इन जदोजहद को अगू खिंडवाने वास्ते असं अपने जितनी भी सपोर्ट कर सकते हैं वो जरूर करे सूँ। पाकिस्तान एक थोड़ा जहा जिमें मैं तक पहले आके कि जी एक ऐसे मंजरनामे तो गुजरे जिंद पूरी दुनिया एक दहशतगर्दी की लहर आई और खास तौर पर इन खिते बहुत ज़्यादा दहशतगर्दी फैली और पाकिस्तान अपने बहुत सारे मसायले उलझ गया, सारी बॉर्डर की सूरत हाल बड़ी खराब थी गई जिंद जिंदा फायदा भारत ने चाहते और उन्दे एक कंपेन शुरू की थी कि जी ये शायद कोई दहशतगर्दी की जंग है, उन्दे तो हूँ असं बाहर निकल आए, हूँ दोबारा तवज्जो जड़ा है वो सारी फोकस जड़ा है वो कश्मीर वाले पास है और कश्मीरियों की जदोजहद वास्ते है पे। नंबर 2 गल ये कि कश्मीरी खुद क्या महसूस करेंगे पैन और इन जदोजहद वो क्यों शामिल हैं पे? इतों के जो वसण वाले लोग हैं ना पाकिस्तान के, वो शायद महसूस कर रहे हैं कि जी ये सिर्फ मीडिया के उत्ते सागू नज़र आती जदोजहद या पता नहीं वो इतने कमिटेड हैं कश्मीरी या नहीं हैं। एक गल उन्होंने समझण की है कि कश्मीरी सियासी तौर पर बड़े मैच्योर लोग हैं, मैच्योर हैं और बुखारी साहब भी देखो कि इस वेले कश्मीर के अंदर जी आज़ादी उतना तो पाकिस्तानी तो मुदाखलत कोई नहीं, वो तो सारे वो लोग आप आज़ादी की जंग लड़ते पैन ईवन देखो ना बच्चे छोटे व्डे बुढ़े जवान जो लोग साढ़े लोग मकबूजा कश्मीर वन के कश्मीरियों की सूरत हाल का जायजा नहीं गिन सकते, लेकिन आज़ाद कश्मीर तो वन सकते ना, सारे आज़ाद कश्मीर को फेर सकते हैं, आज़ाद कश्मीर वन के कश्मीरियों को मिल के साढ़े दोस्त बैठे थे इन्होंने को बखूबी अंदाजा है कि कश्मीरियों की जज्बात क्या हैं पे। अगर वो आज़ाद कश्मीरी फिर के देख गए तो उन्होंने जो तासरात हैं पे वो बिल्कुल क्लियर थी वेसन और उन्होंने को अंदाजा थी वैसी कि कश्मीरी कितने सियासी तौर पर मैच्योर हैं और कश्मीर की जदोजहद को किवें वो समझते हैं, पाकिस्तान के नाल मुहब्बत का दर्जा लेवल क्या है, ये सारी चीज़ा बिल्कुल अया थी वेसन। बिल्कुल कश्मीरी जोड़ा है वो बड़े फोकस अंदाज नाल इन उत्ते जंग करेंदे पैन जदोजहद करेंदे पैन और उन्होंने ख्वाहिश है कि भी असा भारत तू जितनी जल्दी मुमकिन हो आज़ादी हासिल करूँ। साढ़े जोड़े आज़ाद कश्मीर के भरा हैं वो तो बड़ी अच्छी जिंदगी गुजरते पैन, आसूदगी आज़ादी की जिंदगी गुजरते पैन, लेकिन जोड़े मकबूजा कश्मीर के शहरी हैं तो इतों जी हूँ 6 महीने की सूरत हाल इतों अंदाजा करके देख गिनो कि बई ना उन्होंने कारोबार महफूज हैं, ना उन्होंने सेहत के कोई रस्ते बाकी, ना तालीम है पई, ना उन्होंने को अपने गलबात करने की आज़ादी है, उन्होंने जी कम्यूनीकेशन के जराए हैं वो सारे बंद कर दिए गए हैं। ठीक है ना जी, उन्होंने वास्ते अपने जड़े अफराद फौत थी मैंने उन्होंने दफनावना तक मुश्किल थी गए अपनी मदद। इंजीनियर साहब को चलना, इंजीनियर मुश्ताक साहब, क्या जिहड़े आज़ाद कश्मीर के लोग हैं उन्होंने जी लाइफ स्टाइल है उसको भी तुसा ऑब्जर्व किया, कश्मीर के लोगों को भी ऑब्जर्व किया, इन्हें दोहां जे आपसी रिश्तेदारियां भी तो यकीन रिश्तेदारियां भी हैं, आना जाना भी है, लेकिन बहुत बुरी हालत है, खसूसन पहले भी जो थी तो वो तो थी, तो अब तो कोई सूरत हाल ही नहीं। पाकिस्तान हमेशा कोशिश करता रहा है, हमारी तरफ से यकजहती मनाया जाता रहा है ये योम है, इसमें सफारती अखलाकी अब लोग महसूस कर रहे हैं दोनों तरफ के, वो वक्त आ चुका है कि ये सफारती को पीछे छोड़े। एक तो पाकिस्तान की तरफ से बहुत खूबसूरत अंदाज में मसले कश्मीर को उजागर भी किया है और उनके हकूकों का तहफ़ किया जाता रहा है, ये अगस्त से पहले तक अब तमाम हकूक उनके छीन लिए गए हैं, नाउ और नेवर वाली बात है। कश्मीरी ये चाहते हैं कि अब पाकिस्तान की तरफ से जो भी इकदाम हो तो इंडिया उसे ज़मीन का तनाज़ा बना के पेश करता है,
बिल्कुल ज़रूरत इस अमर की है कि दोनों तरफ के कश्मीरियों को आगे किया जाए और इसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के जो प्राइम मिनिस्टर की बातचीत भी चल रही है, दे आर वर्किंग ऑन इट, और इंशाल्लाह जब ये मामला जो अफेक्टिव हैं वो खुद लेके आगे जाएंगे, अमली इकदामात भी होंगे, फ्रंट लाइन पे कश्मीरी लड़ेंगे, उनके पीछे पूरी पाकिस्तानी कौम खड़ी होगी, श्रीनगर वाले उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद होंगे, तो कश्मीर की आज़ादी दूर तक तो जा सकती है, वक्त तो लगता है आज़ादी में, लेकिन उसको आप रोक नहीं सकता जो जिस स्टेज पे पहुंच चुकी है। इसलिए हमारा यही पैगाम है पाकिस्तानी भाइयों से कि वो इस मामले में अमली इकदाम के लिए हमारे साथ आ जाए। बिल्कुल जी साहब, मैं यहाँ आपसे एक छोटे से, चूँकि आप वहाँ ऐनी शायद है वहाँ मौजूद रहे हैं, मैं चाहूँगा कि हमारे जो पाकिस्तानी नाजरीन हैं उनको ये ज़रूर बताइएगा कि आज़ाद कश्मीर में क्या सहूलियात हैं आज़ाद कश्मीर के लोगों को, जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत दे रही है या पाकिस्तानी भाइयों की तरफ से जो किया जा रहा है, और मकबूजा कश्मीर में क्या मुश्किलात और मसाइल हैं, और इंडिया किस तरह प्रेशर डाल के दबाव डाल के लोगों को कैद किए हुए हैं। आज़ाद कश्मीर में तो बहुत पुरअमन सुकून, कोई चोरी डाका कोई ऐसी तो बात ही नहीं है, वी आर इंडिपेंडेंट, हमारी गवर्नमेंट है, तमाम मामलात हर दफ्तर तक रसाई हासिल है, तो उधर तो बहुत बुरी सूरत हाल है आके कश्मीरी पर गुलामाना ज़िंदगी बिल्कुल उनकी यही है, लेकिन इसी वजह से वहाँ रिएक्शन भी होते हैं, आके रोज़ाना देखते हैं पाकिस्तान का मैच जीतती है टीम आके तो 50-10 आदमी मर जाते हैं, अगर इनके और इंडिया का मैच हो आके, तो उससे जज्बात का आप अंदाज़ा लगा लें कि कश्मीरियों की जो असल पाकिस्तानी है उनसे बढ़कर कमिटमेंट है कि हम पाकिस्तान में शामिल हों, और उनके वज़ीर आज़म ने अक़वामे मुत्तहिदा में वादा भी किया हुआ था नेहरू ने, तो अब वहाँ जो क़यादत आ गई है इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने यही सबब बनाया है कि इनके हाथों इनके वक्त में इंशाअल्लाह अब तारीख बड़ी तेज़ी से चल रही है आके, तो कोई ऐसी बात नहीं है। हमारा नीलम वैली है वो इतने खूबसूरत सड़कें बनी हुई हैं, शायद आप गए हैं, जो लोग गए हैं टूरिज्म जी बिल्कुल देखें बहुत शानदार, पुलिस एस्टेब्लिश हो चुकी है आज़ाद कश्मीर में, अगर आपकी गाड़ी ख़राब हो जाए तो उसके शो में आके आपकी गाड़ियां भी रिपेयर करेंगे, आपको गाड़ी दे के सेफ जगह पर पहुंचाएंगे और आपकी गाड़ी ठीक करके आपकी तरफ पहुँच जाएगी, किसी होटल में आप जाके कमरा बुक करें आप समझते हैं कि इज़ चार्जिंग मच मोर देन देट, वो उनका एक नंबर है पुलिस का, हमारी जो है टूरिज्म पुलिस उनको दें 10 मिनट में वह पुलिस वाले वहाँ पहुँच जाएंगे आके, तमाम रोडों पे नीलम वैली जेलम वैली। मेरी ख्वाहिश है कि जिन लोगों ने आज़ाद कश्मीर को नहीं देखा, जलजले के बाद इतना खूबसूरत तामीर और तरक्की हो चुकी हुई है, इतने टूरिस्ट स्पॉट्स डेवलप हो चुके हुए हैं, बहुत शानदार, फॉरन लोगों के लिए पाबंदी नहीं है, पहले इजाज़त लेनी पड़ती थी, दे कैन नाउ गो टू कश्मीर विदाउट एनी NOC, तो इंडिया में तो ये अब UNO वाले भी कोशिश करते हैं, ये इंटरनेशनल नहीं, वो तो आपने आपने साथियों को नहीं आने देते, आपने ऑब्जर्वर्स को नहीं आने देते, फारूक अब्दुल्ला साहब जो इंडियन मकतबे फिक्र के थे उनको भी नहीं आने देते, नहीं तो अब उनको भी अपनी गलती का कठपुतली गवर्नमेंट का हिस्सा जो लोग रहे हैं उनको भी नहीं, उनको भी एहसास हो गया कि हम गलत है, कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह का फरमान दुरुस्त था कि और नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो उस वक्त वो नारा था वो दुरुस्त नहीं था, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ही उस वक्त हकीकी जमात थी जो कश्मीरियों की नुमाइंदगी कर रही थी आके, तो उसका फैसला वो दुरुस्त साबित हो गया है कि कश्मीरी अब पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं, सिर्फ सफारती और अखलाकी नहीं अमली इमदाद के मुंतजर हैं। इस बारे में आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान की हुकूमतों और खुसूसन पाकिस्तान के अवाम को आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर के अवाम के साथ मिल के इंशाल्लाह जी लाया अमल मरतब करना होगा, जिसके लिए कश्मीरियों को फोर फ्रंट पे खेलने की इजाज़त देनी होगी डॉक्टर साहब, इसमें कोई शक और शुबा नहीं है कि कश्मीरी अपने आप को पाकिस्तान का हिस्सा और पाकिस्तान का दिल समझते हैं, और पाकिस्तानी अवाम भी कश्मीरियों के शाना बशाना। इसके बावजूद अगर हम ये बात करें कि जो कश्मीरी हैं मकबूजा कश्मीर के लोग ख़ास तौर पर, वो पाकिस्तान की जदोजहद और पाकिस्तान की कश्मीर के हवाले से हमदर्दी को कैसे देखते हैं?
ਉੱਥਾਂ ਬੜਾ ਸੈਂਟੀਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਮਸਬਤ ਪਿਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਇਹਦਾ ਬਾਹਰਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਵੀ ਕੀਤੇ ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਆਦੇ ਪਏ ਹਨ ਕਿ ਜੀ ਹੁਣ ਵੀ ਅਗਰ ਉੱਥਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਫਰਦ ਮਰ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹ ਕੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਪਰਚਮ ਵਿੱਚ ਦਫਨ ਕਰਨ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਜ਼ਾਹਰਿਆਂ 'ਚ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਪਰਚਮ ਲਹਿਰਾਉਂਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਸਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋਈ ਮੈਚ ਜਿੱਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਕਿਆ ਮਿਆਤ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਜੀ ਉਹ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਹੈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਅਸਾਂ ਅਗਰ ਇਹ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸਾਡੀ ਸ਼ਹਿਰ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜਿਸਮ ਨਹੀਂ ਬਰਕਰਾਰ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਨਾ ਜੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਵੇਂ ਹੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਸਮਝੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਹਰ ਸਤਹ 'ਤੇ ਵੰਨ ਕੇ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹਾਲਾਤ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਥੀ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਕੋ ਅਸਾਂ ਉਵੇਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖੇ ਔਰ ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਬੜੀ ਯਕੀਨੀ ਹੈ ਕਿ ਦੇਖੋ ਨਾ ਅਗਰ ਅਸਾਂ ਇਹ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਹੈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਹੈ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਨੇ ਹੀ ਲੜਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਨੇ ਹੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਇਹੋ ਹੀ ਸਾਡਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਹੈ ਇਹੋ ਹੀ ਅਕਵਾਮ ਮੁਤਾਹਿਦਾ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਬਿਲਕੁਲ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਕਿ ਆਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਲਹਾਕ ਭਾਰਤ ਨਾਲ ਕਰਨੇ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਕਰਨੇ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੋ ਸੀ ਉਹਦਾ ਫੈਸਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਅਸਾਂ ਇੱਕ ਲਿਮਿਟ ਤੱਕ ਬੰਨ ਕੇ ਵੱਲ ਅੱਗੋਂ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੀ ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਆਵੇਨ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਆਪਣਾ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਆ ਕੇ ਕਰਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜੀ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਐਸਾ ਦੌਰ ਆਏ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਸ਼ਾਇਦ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮੁਮਕਿਨ ਥੀ ਵੀ ਸੀ ਇਹ ਕੋਈ ਬਲੈਸਿੰਗ ਇਨ ਡਿਸਗਾਈਜ਼ ਸਮਝੋ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਇੰਤਹਾ ਪਸੰਦ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਆਈ ਹੈ ਭਾਰਤ 'ਚ ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰਸਤੇ ਹਮਵਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਖੁਦ ਖੁਦ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿ ਜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸਾਂ ਇਕੱਠੇ ਰਹੂੰਗਾ ਅਤੇ ਉੱਥਾਂ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਮੁਖਤਲਿਫ ਹੋਵੇ ਆ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ 'ਤੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਮਾਰਕ ਲੈਣੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਏ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਉਮਲੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਕਾਇਦ ਆਜ਼ਮ ਰਹਿਮਤ ਉੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨੇ ਫੋਰਸ ਹੀ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹਾਲਾਤ ਕੋ ਉਹ ਅੱਜ ਸਾਬਿਤ ਥੀਂਦੇ ਪੈਣ ਔਰ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਲੋਕ ਚੀਖਦੇ ਪੈਣ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਕਾਇਦ ਦੇ ਨਜ਼ਰੀਏ ਕੋ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਾਬਿਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਵੀ ਪਈ ਹੈ ਦੂਜਾ ਇਹ ਕਿ ਜੋ ਕੁਛ ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਕਸ਼ਮੀਰ 'ਚ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਈ ਟਾਈਮ ਭਾਰਤੀ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਕੀਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਕਿਆ ਤਸੱਵਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਵੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਬੋਲੇ ਸੀ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਵੋਟ ਦੇ ਸੀ ਤੀਜਾ ਇਹ ਕਿ ਉੱਥਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵਸਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹਨ ਪਏ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਹਨ ਉਹ ਇਨੀ ਟਾਈਮ ਸ਼ਦੀਦ ਅਜ਼ੀਅਤ ਦੇ ਮਰਹਲ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਪੈਣ ਭਾਰਤ 'ਚ ਭਾਰਤ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇਵੇਂ ਤਾਸੁਰ ਪੈਦਾ ਕਰਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਮੁਲਕ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇੰਤਹਾ ਪਸੰਦ ਹਿੰਦੂਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਔਰ ਬਾਕੀ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਹੋਣੀ ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਉਹ ਲਿਸਟ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਦੇਖ ਕੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਜੀ ਭਾਰਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਖੁਦ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਤਬਾਹੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਔਰ ਇਹੀ ਤਬਾਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਜ਼ਮਰ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮਜ਼ੀਦ ਤੇਜ਼ੀ ਆ ਸੀ ਔਰ ਜਲਦ ਅਜ਼ ਜਲਦ ਮੁਮਕਿਨ ਥੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੀ ਇਹ ਨੀਲਮ ਵੈਲੀ ਦੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇਖੋ ਫੋਕਸ ਕਰਨ ਦਾ ਪਿਆ ਆਈ ਇਨ ਟਾਈਮ ਆਪਣੀ ਸਿਆਹਤ ਉੱਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮੁਲਕ ਹੈ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਇੱਕ ਇੰਡੋਸ ਕਰਨ ਦੀ ਪਈ ਹੈ ਸਿਆਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਉਂਦੇ ਪੈਣ ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਇਹ ਇਲਾਕੇ ਨੀਲਮ ਵੈਲੀ ਔਰ ਜੇਹਲਮ ਵੈਲੀ ਅਤੇ ਨਜ਼ੀਰ ਨਾ ਜੀ ਉਹ 250 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਵੈਲੀ ਔਰ ਉਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੋਡ ਹੈ ਉਹ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪਈ ਹੁਣ ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੋਲਾਬਾਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰੱਖੀ ਔਰ ਉਹ ਗੋਲਾਬਾਰੀ ਕਰਨ ਦੇ ਪੈਣ ਬਿਲਾ ਤਖਸੀਸ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਫੌਜੀ ਪੋਸਟਾਂ 'ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਣ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਸਿਵਲ ਆਬਾਦੀ ਹੈ ਜੋ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਗੋਲਾਬਾਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਥੈ ਕਿ ਇਹ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਸਹੀ ਆ ਕੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਫੌਜ ਹੈ ਪਾਕ ਫੌਜ ਉਹ ਜਵਾਬੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੈ ਚੂੰਕਿ ਬੜੀ ਇਹਤਿਆਤ ਕਰਨੀ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਰਾ ਹਨ ਪਏ ਸਾਡੇ ਕਸ਼ਮੀਰੀਅਨ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਅਸਾਂ ਕਣੀ ਆਪਣਾ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਸਮਝੇ ਸਾਕੂ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੌਜੀ ਪੋਸਟਾਂ ਕੋ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਨਾ ਪਾਉਂਦੇ ਜਦਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਿਲਾ ਤਖਸੀਸ ਬੰਬਾਰੀ ਅੱਛਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲਿਠੇ ਕਿ ਸਿਆਹਤ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਫਰੋਗ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਸਿਆਹਤ ਕੋ ਮੁਤਾਸਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਵੀ ਉਹ ਨੀਲਮ ਵੈਲੀ ਦੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਬਾਰਡਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾਲ ਨਾਲ 250 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰਾ ਏਰੀਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਨਸੇਫ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਦੋਹਾਂ ਪਾਸੇ ਦੇ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਕਿਵੇਂ ਦੋਹਾਂ ਪਾਸੇ ਸੈਂਟੀਮੈਂਟ ਬੜੇ ਤੇਜ਼ ਸੀਗੇ ਔਰ ਹੁਣ ਇਹ ਐਸੀ ਨਹਿਜ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮਜ਼ੀਦ ਤੇਜ਼ੀ ਆ ਸੀ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉਹਨਾਂ ਮਸਾਇਲ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਆਏ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਉਲਝਾ ਆਈ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਆਸਾਨ ਥੀ ਵੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸਾਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਆਲਮੀ ਸਤਹ ਉੱਤੇ ਅਕਵਾਮ ਮੁਤਹਿਦਾ 'ਚ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਯੂਰਪੀ ਮਮਾਲਿਕ ਹਨ ਪਏ ਅਮਰੀਕਾ ਹੈ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਮਮਾਲਿਕ ਕੋ ਬਾਵਰ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਜਲਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਅੱਗੋਂ ਆਵੇਨ ਆਪਣਾ ਕਿਰਦਾਰ ਅਦਾ ਕਰਨ ਔਰ ਇਹ ਮਸਲੇ ਕੋ ਹੱਲ ਕਰਾਵਣ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਮਸਲਾ ਨਾ ਸਿਰਫ ਇਹ ਖਿੱਤੇ ਵਾਸਤੇ ਇਵੇਂ ਖਤਰਾ ਦੋ ਚਾਰ ਰੱਖੇ ਸੀ ਬਲਕਿ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਇਹ ਖਤਰੇ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਬਿਲਕੁਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਅਵਾਨ ਸਭ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਸਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸਾਂ ਚੂੰਕਿ ਉੱਥਾਂ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਰਹਿੰਦੇ ਵੇ ਤੁਹਾਡੇ
तो क्या लगता भी है कितने अरसे तक इंडिया जेड़ा है जुल्म दे जरिए कश्मीरियों दी आवाज दबा सकते हैं? इंशाल्लाह मुझे तो नज़र आ रहा है शायद यही साल हो, चूँकि ये केरन के मकाम पे शायद आपने देखा टिठवाल पे सड़क हमारी जद में आज फायरिंग होती है। मुबारकबाद के मुस्तहक हैं पाकिस्तान के सयाह, बैरून मुल्क से भी आने वाले सयाह और अपने कश्मीर रुक जाते हैं जहाँ सेफ है, फायरिंग बंद होती है, कभी नहीं हुआ कि रुके हों। जिसने अठ मकाम जाना है अठ मकाम जाएगा, जिसने ताव बढ़ जाना है ताव बढ़ जाएगा। तो ये जज्बा है इनका आके कि उनके सामने ये कि उस तरफ हमारे भाई मर रहे हैं तो हमारा भी कोई मर गया तो कोई बात नहीं। रोज आप खबरें सुनते होंगे कुछ जख्मी होते हैं वहाँ से फिर आर्मी वाले रेस्क्यू करते हैं, बल्कि उनके रोकने के बावजूद भी हालात ख़राब हो तो लोग वेट करते हैं चार चार घंटे। तो इस जज्बे को कोई शिकस्त नहीं दे सकता इंडिया जो साजिश भी कर रहे आके। ये साल वो अगला साल है इंशाल्लाह पाकिस्तानी कौम हमारे साथ है, आके पाक फौज हर जगह चौकस है और उनके तमाम जो हैं साजिश हैं उनको बेनकाब करने के लिए फौजी सतह पर। आप ज़रूर तो इस बात की है कि बैन अल-अक़वामी सतह पर मसले को वहाँ पर ले जाया जाए जहाँ पर ये होना चाहिए, वहाँ बावजूद नहीं ले जाया जा सका जी। तो जब कश्मीरी दोनों तरफ के मिल के आगे होंगे पीछे पाकिस्तानी कौम की सपोर्ट होगी तो इंशाल्लाह एक मुतादा की करारदादों जो अन रिजॉल्व्ड इशू उनकी करारदादों पे अभी तक चल रहा है, यूएनओ के ऑफिस में भी जाएं तो बाहर लिखा है उसमें टॉप पे ये कश्मीर का बिल्कुल जो वो है, तो इंशाल्लाह वो वक्त आ चुका हुआ है। हमारे जज्बात भी हैं ख्वाहिशात भी हैं, लोगों के जो कुर्बानियाँ दी हैं वो भी सही बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब प्रोग्राम का वेला मुकंड करीब है, मैं चाहता कि तुसा प्रोग्राम के आखिर 5 फरवरी यौमे यकजहती कश्मीर मनाया वेंदा है, ई मौके ते पाकिस्तानी आवाम की तरफों सारे कश्मीरी भरावां वास्ते क्या पैगाम वंजना चाहिए है कश्मीरियों वास्ते भी और आलमी सतह पर भी? देखो जी असा ये सॉलीडेरिटी डे मने यकजहती कश्मीरी नाल इजहार करने उन्दे इजहार वास्ते साकू भरपूर अंदाज नाल जो जो अपना किरदार अपनी सतात दे अंदर अदा थी सकदे वो कुछ जरूर करना चाहिए। उन्हीं हुकूमत पाकिस्तान सरकारी सतह से इन डे को मनावण का ऐलान करेंदी है, तालीमी इदारे महकमे इन हवाले नाल तकरीबात थीन सेमिनार थीन रैलियां निकाली कढ़िया वन और हर सतह से इन उत्ते एहतजाज भी करें असा भारत के खिलाफ। अच्छा हूँ इको क्योंकि इशू को ज़्यादा मौसर अंदाज नाल दुनिया उभारण की जरूरत है, उन्दे वास्ते जेड़े पाकिस्तानी अपनी जेड़ी शनाख्त है वो जरा थोड़ी जी ज़्यादा मजबूत रखे ने बाहर दे मुल्कां च रहने जिन्हां दी एक्सेस है इंटरनेशनल मीडिया तक जेड़े अखबारात बैरूनी अखबारात लिखण की इस्तात रखे ने उन्होंने आर्टिकल छपते रहने जेड़े साढ़े पाकिस्तानी या कश्मीरी जड़ा है बैन अल-अक़वामी इदारे अच्छे अहदे मौजूद हैं उन्हों का खास तौर पर बड़ा किरदार बनते उन्हें कुछ चाहिए कि देखो ना ये इशू को अगर असा इतना पाकिस्तान है जितना भी एहतजाज करे सूँ अपनी जगह पर उनका बड़ा असर हो सी, लेकिन अगर अमरीका के अंदर एहतजाज थी सी अगर बरतानिया के अंदर एहतजाज थी सी या ताकतवर मुल्क के अंदर एहतजाज थी सी या उन्होंने मीडिया उत्ते हाईलाइट किया हुआ सी तो जाहिर है इन वजन बद सी इन्होंने सारे लोगों को किरदार अदा करना चाहिए और जी जी उन्होंने जी इस्तात है उनके मुताबिक भरपूर। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सैयद अमजद बुखारी साहब, बड़ी तफसील के नाल कश्मीर इशू से गाल मुहर की। इंजीनियर मुश्ताक अवान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप मुल्तान तशरीफ घिन के आए और मुल्तान मुल्तानियों को मुहब्बत दी और खास तौर पर कश्मीरियों का मैसेज जोड़ा है वह तुसा अलियाने मुल्तान कौन सारे नाल नाल सारे नाजरीन को दिता, थोड़ा भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन 5 फरवरी यौमे यकजहती कश्मीर है, आओ इन दिन को भरपूर तरीके नाल भरपूर जोश और जज्बे नाल मनाऊँ, सिर्फ कश्मीरियों को ही नहीं बल्कि आलमी सतह पर भी दसाऊँ कि कश्मीरी और पाकिस्तानी यक जाने और कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है, इस शहरग के बगैर पाकिस्तान की जिंदगी नामुकम्मल है। सजाद कोकर को इजाजत रेसो, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पैंदाबाद।